तो गाइस केला का कोफ्ता आखिर कहते किसको है, चलिए आज हम लोग बताते हैं कि केला का कोफ्ता कैसे बनाते हैं। तो सबसे पहले तो आपको केला के छिलके के साथ ही उसको उबाल लेना और जब तक उबल रहा है तब तक हम लोग बेसन का घोल बना लेंगे और इसको ज़्यादा पतला ना ज़्यादा मोटा बनाएंगे, मीडियम बनाएंगे। और जब उबल जाए तब तक हम लोग तेल गर्म करने के लिए रख देंगे और इसको छीलकर उसमें डालेंगे मंगरेला जमाइन और नमक डालकर इसको बॉल अच्छे से बना लेंगे और बेसन के साथ इसको छान लेंगे। सारे छानने के बाद हम लोग डालेंगे तेल, उसमें सरसों, मिर्च और प्याज डालेंगे, मसाला और हल्दी, मिर्च पाउडर, नमक डालेंगे, उसको भून लेंगे और फिर सरसों थोड़ा सा डालेंगे क्योंकि सरसों के बिना तो अच्छा नहीं लगेगा। फिर पानी डालकर उसमें डालेंगे टमाटर